अरे अंकित भाई क्या बना रही सुबह सुबह? ये काढ़ा बना रहा हूँ मैं सुबह सुबह। काढ़ा किस चीज़ के काढ़ा है? ये हरसिंगार का पत्ता है, हल्दी है और गिलोई है। गिलोय, हारसिंगार पत्ता और हल्दी। हल्दी। इसमें क्या होता है पीने से? इससे पहले से जोड़ों का दर्द सही होता है। और क्या, खांसी बुखार? हाँ वो भी सही हो जाएगा। इसमें सारे गुण में है सब। तो इसको कब पीना है? इसको सुबह सुबह खाली पेट पीना है। तो पीने से फायदा होता है? फायदा होता है, बहुत फायदा तो होता ठीक है दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं वीडियो को और लाइक करो, क्योंकि ये जो काढ़ा है बहुत बेनिफिट देता है। बहुत और सुबह सुबह खाली पेट पीना है इसको। ठीक है, धन्यवाद आपको।